جزاکم اللہ خیر۔ تقسیم انعامات کا یہ حسین سلسلہ یہاں پر موقوف ہوا، اور آپ تھک چکے ہیں، آپ کے چہرے سے تھکان پوری طرح سے ظاہر ہے، لیکن سال میں ایک بار اتنی قربانی اپنے وقت کی، اپنے آرام کی آپ دیں گے تو ہمیں حوصلہ ملے گا۔ ابھی اس پروگرام کی ایک کڑی جو تأثرات پر مبنی ہے وہ رہ گئی ہے، اور تأثرات کے بغیر یہ بزم، یہ مجلس ادھوری ہے۔ اب تأثرات کا سلسلہ میں شروع کرتا ہوں۔ تأثرات جس میں ہمارے لیے حوصلہ افزائی ہوتی ہے، رہنمائی ہوتی ہے، اور ہمارے ان مہمان علماء کے تأثرات سے ہم جیسے نو واردوں کو، ہمارے ذمہ داران کو، اساتذہ کو، طلباء کو تحریک ملتی ہے، اس لیے ہم ان تأثرات کو بڑی اہمیت دیتے ہیں، اور اس کو آج کے اس اور ہمیشہ اپنے اس بزم آخری کے لیے ضروری سمجھتے ہیں۔ ہمارے درمیان تشریف رکھتے ہیں فیض الشیخ محمد رحمانی حفظہ اللہ، جو اس ملک کی ایک علمی شخصیت ہیں، اور ماضی میں عبدالحمید رحمانی رحمہ اللہ، جو اب ہمارے درمیان نہیں رہے، آپ ان کے فرزند ارجمند ہیں۔ عبدالحمید رحمانی ہمارے درمیان محتاج تعارف نہیں، آپ کی خدمات معاصر جگ ظاہر ہے، اور آپ کا قائم کیا ہوا ادارہ سنابل آج اس ملک میں کسی کے لیے محتاج تعارف نہیں۔ سنابل کے فارغین پورے عالم میں خدمت دعوت و دین انجام دے رہے ہیں، اور یہاں اس اسٹیج پر بھی سنابل جیسے مؤقر ادارے کے فارغین موجود ہیں۔ سنابل ایک انتہائی مؤقر ادارہ ہے، اور آپ فیض الشیخ محمد رحمانی اس ادارے کے سرپرست ہیں۔ والد محترم کے بعد آپ نے بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ جامعہ کی باغ ڈور سنبھالی، اور بڑی کامیابی اور کامرانی کے ساتھ اس کا تدریسی اور تعلیمی سفر جاری رکھے ہوئے ہیں۔ میں تعارف میں زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے بڑے ادب احترام سے آپ سے التماس کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائیں۔ آپ دلی سے تشریف لائے ہیں، اور سفر کی صعوبتوں کو ہمارے لیے اٹھایا ہے۔ جامعہ سے، جمعیت سے آپ کا تعلق خاطر ہے، ہمیشہ ذمہ داران کی آواز پر آپ لبیک کہتے ہیں، اور باوجود کثرت مشاغل کے اپنا وقت ہمیں دیتے ہیں۔ میں آپ کا شکر گزار ہوں، اور آپ کو انہی کلمات کے ساتھ دعوت دیتا ہوں کہ تشریف لائیں اور اپنے تأثرات کے ساتھ ہمیں نوازیں۔ انشاءاللہ آپ کا تأثر 10 منٹ تک جاری رہے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه اجمعین، اما بعد، محترم جناب صدر مجلس، ذمہ داران جامعہ، ذمہ داران جماعت، اور ممبئی اور بھیونڈی اور پورے مہاراشٹر کے ذمہ داران، نوجوانان ملت اسلامیہ، خواتین اسلام، اور عزیز طلبہ، یہ فراغت کا موقع اور اپنے مادر علمی سے سند فراغت حاصل کرنے کا موقع
एक मिला जुला असर रखता है जिसमें इंसान को खुशी भी महसूस होती है और वो गमजदा भी होता है। आपने अभी देखा कि हमारे अजीज तलबा को अमामा पहनाया गया, शहादात से नवाजा गया, इनामात से सरफराज किया गया, और मैं यही दुआ करूंगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इन लोगों को इस सनद फरागत के तकाजों पर और इसकी लाज रखने पर बाकी रखे, और जो अमामा पहनाया गया है अल्लाह रब्बुल आलमीन इनको इसके भी वक़ार को बाकी रखने और दूसरों की पगड़ियां उछालने की पॉलिसी से बचने की तौफीक अता फरमाए। बड़ा अलमिया है और बहुत बड़ी जिम्मेदारी है जमात के इन जियालों पर जिन्होंने सनद फरागत हासिल की है, और मैं हमेशा कहता हूं और आज भी कहूंगा कि ये सनद फरागत नहीं है, ये सनद मसरूफियत और मशगूलियत है। अब तक आपने यहां पर जिंदगी गुजारी, अपने असातज़े गिरामी कद्र से तालीम हासिल की, बहुत आजाद जिंदगी थी तालिब इल्मी के दौर की। हमने भी वो जिंदगी देखी है, जो उलमाए किराम यहां मौजूद हैं उन्होंने भी वो जिंदगियां देखी हैं। बहुत आजाद जिंदगी होती है, बड़ी राहत की सांसें लेने का मौका मिलता है, बड़ी खुशियां मनाने का मौका मिलता है। कहीं भी किसी भी अंदाज के फैसले करने, किसी भी अंदाज से लोगों से मामलात करने का जज्बा होता है, लेकिन जहां ये कागज का टुकड़ा सनद फरागत की शक्ल में आपके हाथ में आ गया तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान अला कुल्लुकुम मसूलुन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयती, कि तुम में से हर एक इंसान जिम्मेदार है और उसकी जिम्मेदारी के बारे में उससे सवाल किया जाएगा। अजीज तलबा, ये कागज का टुकड़ा जो सनद फरागत की शक्ल में आपको दिया गया है ये कोई मामूली टुकड़ा नहीं है। इसके जरिए से ये बता दिया गया कि आपने सही बुखारी का दर्स ले लिया, ये बता दिया गया कि आपने कुरान और सुन्नत की तालीम को हासिल कर लिया, आपके सामने एक सनद दे दी गई कि अब तक आपकी जिंदगी कैसी भी रही हो लेकिन इस कागज के टुकड़े के मिलने के बाद आपकी जिंदगी में एक जिम्मेदारी होनी चाहिए, आपकी जिंदगी में एक मसूलियत होनी चाहिए। आप जो भी कदम उठाएं, जो भी काम करें, जो भी जिम्मेदारी निभाएं, जहां भी अपनी जिंदगी में मसरूफ रहें, वहां आपके सामने बुनियादी तौर से आपकी ये जिम्मेदारी और इस जिम्मेदारी का एहसास आपके दिलो दिमाग में होना चाहिए कि तौहीद के तकाजे क्या हैं, इत्तबाए रसूल के तकाजे क्या हैं। जिन मदारिस से आपने जिम्मेदारान की काविशों और उनकी मेहनतों के नतीजे में बड़े आराम के साथ नमक रोटी खा करके यहां से फरागत हासिल की है, उन निदारों के तई उन निदारों से मुताल्लिक आपकी जिम्मेदारी क्या है। ऐसा ना हो कि ये फारिगीन यहां से निकलने के बाद अपनी जिम्मेदारी को महसूस ना करें और धीरे धीरे वही सूरत हाल देखने को मिले जो हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों में देखने को मिलती है। मुझको याद है कि मेरे वालिद गिरामी मौलाना अब्दुल हमीद साहब रहमानी रहमतुल्लाह अलैह की दाखिले की कार्रवाई जामिया इस्लामिया मदीना मुनव्वरा में 1966 में हुई थी और 1977 में उन्होंने कुल्लियतुद दावा उसूलुद्दीन से फरागत हासिल की। उस दौर में जामिया इस्लामिया मदीना मुनव्वरा में कुल 300 तलबा की तादाद हुआ करती थी। वो 300 तलबा मुख्तलिफ ममालिक से ताल्लुक रखने वाले, मुख्तलिफ शहरों से ताल्लुक रखने वाले, मुख्तलिफ जिम्मेदारियों पर फाइज हुए, लेकिन एक एक तालिब इल्म एक एक उम्मत की शक्ल में बनकर के उभरा। आज के दौर में इखलास की कमी, असातिज़ा के एहतराम की कमी, हलाल और हराम की तमीज की कमी, और इसी तरीके से जो कुछ हम पढ़ते हैं एक रूटीन के तहत पढ़ जाते हैं, उन चीजों के तकाजों पर गौर व फिक्र नहीं करते, इस बात की कमी ने हमको आलिम दीन तो बना दिया। हमारे हाथ में बड़ी बड़ी डिग्रियां तो आ जाती हैं लेकिन हम ये महसूस नहीं कर पाते हैं कि हमारी जिम्मेदारी
हमारे खानदान के तई, हमारे माँ बाप के तई, हमारे मुतालिकीन और दोस्तों अहबाब से मुतालिक, हमारी उम्मत से मुतालिक, हमारी जमात से मुतालिक क्या है? आज के दौर में जमाती गैरत का फुकदान है, आज के दौर में जमात के निशातात का फुकदान है, आज के दौर में जमात में ऐसी शख्सियात की भरपूर कमी महसूस की जाती है जो इखलास के साथ खुतबाते जुमा पेश कर सकें, जो इखलास के साथ तदरीस का फरीजा अंजाम दे सकें, जो इखलास और लिल्लाहियत के लिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रजामंदी के लिए दीन इस्लाम की सच्ची ताबीर पेश कर सकें। ये हमारे तलबा जो चंद उंगलियों पर गिने जाने वाले चंद तलबा हैं, मुझको कवि उम्मीद है कि ये निकल करके इस खला को पूरा करेंगे। अजीज तलबा, आपकी जिम्मेदारी है कि आप मदारिसे इस्लामिया की तारीख को याद करें, जो तारीख सुफा के चबूतरे से शुरू होती है, जिसके बारे में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेशुमार एहतमाल बात किए, और हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं जो उसी सुफा के चबूतरे की यूनिवर्सिटी के एक मामूली से तालिब इल्म थे, वो फरमाते हैं कि मैंने इसे सुफा के चबूतरे पर 70 से जायद ऐसे सहाबे किराम को देखा जिनके पास एक चादर हुआ करती थी, अगर कंधा ढांकते थे तो उनका घुटना खुल जाता था, घुटना ढांकते थे तो उनका कंधा खुल जाता था, यह सूरत हाल थी। और खुद अबू हुरैरा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिनको अपनी खुसूसी दुआओं से नवाजा, खुद अबू हुरैरा ये रात की तारीकी में दिन के उजाले में सुफा के इसी चबूतरे पर पड़े रहते थे और पड़े पड़े इस बात की कोशिश करते थे कि कहीं ऐसा लम्हा ना आए कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकलें, कोई तालीम दें, कोई बात बयान करें और मेरे सुनने से रह जाए, मैं महरूम रह जाऊं। इसी वजह से 24 घंटे उसी चबूतरे पर गुजारते थे। भूख और प्यास की शिद्दत का यह आलम था कि गशी तारी हो जाती थी, बेहोश होकर के गिर पड़ते थे, लेकिन अपने पेट की फिक्र किए बगैर अहादीस रसूल की हिफाजत की फिक्र करते थे। और जब शिद्दत होती थी भूख और प्यास की, तो रात की तारीकी में सलाते फजर से पहले कयामुल लैल के औकात में मस्जिद नबी के दरवाजों पर और मदखल पर खड़े होकर के सहाबे किराम जो आते थे इबादात के एहतमाम के लिए, उनके सामने वो रिवायतें बयान करते थे जिनमें भूखों और प्यासों को खाना खिलाने और पानी पिलाने पर उभारा गया है, उसकी फजीलतों का जिक्र किया गया है। तो हमारे इन मदारिस के तारीख का एक हिस्सा वो भी है जो सुफा के चबूतरे की शक्ल में हमने देखा है, ये उसी का इम्तिदाद है कि आज बड़े आराम के साथ हम लाइट पंखे की रोशनी में, लाइट की रोशनी में, पंखे की हवाओं में, बड़े आराम के साथ क्लासों में बैठ करके फाजिल उलमाए किराम के दुरूस के जरिए, बड़े आराम के साथ मतबख में बैठ करके शानदार से शानदार खानों का एहतमाम करके बड़े आराम से कुरान और सुन्नत की तालीम हासिल कर लेते हैं। और मैं समझता हूं इसी आराम का नतीजा है कि हमने इसके मकाम को खो दिया। मुहद्दिसीन किराम, उलमाए किराम ने इस सिलसिले को आगे बढ़ाने के लिए, इसकी कुर्बानियां पेश करने के लिए जो कुछ कुर्बानियां पेश की थी, उसका हमें पूरा सिलसिला हमारे दिमाग में उसका खाका बाकी होना चाहिए, अजबर होना चाहिए। हमारे तलबा अपने असलाफ की तारीख का मुताला करें, वो देखें कि इसी हिंदुस्तान की सरजमीन पर मियां नजीर हुसैन मुहद्दिस देहलवी, उनके शागिर्दों, शागिर्दों के शागिर्दों का पूरी की पूरी दुनिया में जो सिलसिला चला, जिस तरीके से उन्होंने अकीदे की, मनहज की तरवीज की, जिस तरीके से उन्होंने इस्लाम की खिदमात को अंजाम दिया, उन्होंने, उनके शागिर्दों ने, जिनके शागिर्दों की तादाद कमोबेश 20 लाख से जायद थी, जो सारी दुनिया के अंदर फैले जमात अहले हदीस की खिदमत की, सलफी मनहज की खिदमत की, वो तारीख भी हमारे जहन में होनी चाहिए कि वो किस अंदाज से पुरानी दिल्ली के रेलवे स्टेशन पर रात भर कुली का काम करके 2 टके कमाते थे, अपने रहने वाले कमरे का किराया अदा करने के लिए
अपनी जेबों को भरा करते थे, और बसा औकात ऐसा भी होता था कि उनके वही शागिर्द जो दिन के उजाले में उनसे दर्स हदीस लेने के लिए आए हैं, वो रात के अंधेरे में उन्हीं के कुली बनकर के उसी मस्जिद तक उनका सामान उठा करके उनसे किराया लिया करते थे। सुबह होश आता था उन बच्चों को, उन तलबा को, उन उलमा को, कि ये तो हमारा उस्ताद है जिसने हमारी रात में खिदमत की है। तो ये पूरा का पूरा सिलसिला, ये पूरी की पूरी तारीख हमारे तलबा के सामने होनी चाहिए। मैं गुजारिश करूंगा, यहां जिम्मेदारान मौजूद हैं, जमात के अमीर मौजूद हैं, जमात के दूसरे जिम्मेदारान मौजूद हैं, मैं गुजारिश करूंगा और दिल की गहराई से अपील करूंगा कि इन मदारिस की बका के लिए, इन मदारिस को मजबूत बनाने के लिए जो भी लाए अमल हमारी जमीयत, हमारी जमात तैयार कर सके वो तैयार कर ले, वरना समझ लें ये मदारिस इस्लामिया अगर कमजोर पड़ गए, यहां से यहां के पढ़ाने वाले असातिज़ा अगर आसूदा ना हो सके, यहां से फारिग होने वाले तलबा अगर सलाहियत और सालहियत लेकर के फारिग ना हो सके, तो समझ लें आगे आने वाली तारीख में, आगे आने वाले हिंदुस्तान या दुनिया में हमको न खुतबा मिलने वाले हैं, न मुदर्रसीन मिलने वाले हैं, न मुरब्बी मिलने वाले हैं, न ऐसे अफराद मिलने वाले हैं जो हमको बता सकें कि खाना खाने के आदाब क्या हैं, चलने के आदाब क्या हैं, बैठने के आदाब क्या हैं, माँ बाप का मकाम क्या है, तौहीद के तकाजे क्या हैं, इत्तबाए रसूल के तकाजे क्या हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे अजीज तलबा को इस बात की तौफीक अता फरमाए कि ये तलबा जो कुछ सीख करके जा रहे हैं इसको अमली जिंदगी में नाफिज करके खुद अमल पैरा हों, दूसरों को इसके लिए आमादा करें और ये उम्मत की शक्ल में उभर करके सामने आए, ताकि हिंदुस्तान के माशरे में बल्कि पूरी दुनिया के माशरे में एक इस्लाही इनकलाब उठ सके। अल्लाह रब्बुल आलमीन इनको इन बातों की तौफीक अता फरमाए। हम जब तक जिए तब तक इस्लाम पर जिए, हमारा जब खात्मा हो तो ईमान पर हो। व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही वसल्लम, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।